मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से एक ऐसी खबर सामने आई जिसने पूरे देश को झंझोर कर रख दिया, जहां जहरीले कफ सिरप के सेवन से 22 मासूम बच्चों की जान चली गई। अब इस मामले पर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि WHO ने भी चिंता जताई है और भारत सरकार से स्पष्टीकरण की मांग भी की है। WHO ने भारतीय अधिकारियों से पूछा है कि क्या ये दवा कोल्ड्रिफ कफ सिरप जो है देश के बाहर भी भेजी गई है। दरअसल एक रिपोर्ट के हवाले से जानकारी मिली है कि WHO भारत के अधिकारियों से ऑफिशियल कंफर्मेशन मिलने के बाद ही इस दवा पर ग्लोबल मेडिकल प्रोडक्ट अलर्ट जारी करने का फैसला करेगा। बताया जा रहा है कि जहरीले कफ सिरप के सेवन से न सिर्फ 22 बच्चों की जान गई है, बल्कि मध्य प्रदेश में 5 बच्चे अभी भी गंभीर हालत में हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस दवा में DEG और EG जैसे कुछ खतरनाक केमिकल्स पाए गए हैं। माना जा रहा है कि इन्हीं के कारण बच्चों की किडनी फेल हो गई और उससे उनकी मौत हो गई। इतना ही नहीं, राजस्थान के कई जिलों में भी इस तरह के सिरप से 3 बच्चों की मौत की खबर सामने आ रही है, जो इसी कफ सिरप से जुड़ी बताई जा रही है। अब WHO ने बुधवार को भारत के अधिकारियों से ऑफिशियल स्टेटमेंट की मांग की है कि क्या ये कफ सिरप रेगुलर प्रोसेस के तहत विदेशों को भी एक्सपोर्ट किया जाता था। यह सवाल इसलिए भी अहम है क्योंकि अगर ये दवा दूसरे देशों तक पहुंच चुकी है तो WHO पूरी दुनिया में इस पर सेफ्टी अलर्ट जारी कर सकता है। इस बीच भारत के ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया DCGI ने इस मामले पर तुरंत कदम उठाए हैं। उन्होंने सभी राज्यों के ड्रग कंट्रोलर्स को निर्देश दिया है कि वे किसी भी दवा को मार्केट में जारी करने से पहले उसके रॉ मटेरियल्स और फाइनल फॉर्मुलेशन की जांच सुनिश्चित करेंगे। DCGI की एडवाइजरी में कहा गया है कि छिंदवाड़ा में बच्चों की मौत की खबरों के बाद इन कफ सिरप की क्वालिटी को लेकर सीरियस चिंता उठाई है और ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए सख्त निगरानी जरूरी है, ऐसा उन्होंने कहा है। दरअसल सेंट्रल गवर्नमेंट पहले भी इस तरह के मामले को लेकर फार्मा कंपनीज को सतर्क कर चुकी है। हेल्थ मिनिस्ट्री ने 2023 में ही एक एडवाइजरी जारी की थी जिसमें कंपनियों को ये चेतावनी दी गई थी और कहा गया था कि कुछ कॉम्बिनेशंस जो हैं दवाइयों के, वो 4 साल के उम्र के बच्चों की दवाइयों में इस्तेमाल नहीं किए जाने चाहिए। अब जब WHO ने भी इस पर सवाल उठाए हैं तो सभी की निगाहें भारत सरकार की इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट पर टिकी हुई है। ऐसी और खबरों के लिए और अपडेट्स के लिए बने रहिए India.com के साथ।